फेफड़े, छाती और गले में जमे कफ को बाहर निकालने के लिए आपको लेना है आधा चम्मच अजवाइन और 1 कप पानी में डालकर उसे उबाल लेना है। जब पानी हल्का सा गुनगुना रह जाएगा उसमें आप 1 चम्मच शहद मिक्स करना और उसे गर्मा गर्म पी लेना। आपका पूरा कफ बाहर हो जाएगा। इसके साथ साथ आपको दूसरी चीज़ और क्या करनी है दोस्तों कि आपको लेना है 4-5 चम्मच अजवाइन, एक पोटली बनाकर उसे बांध लेना है और इसको आप गर्म तवे पे रख के हल्का सा गर्म करके और आप अपने चेस्ट और कमर की सिकाई करें तो इससे आपको तुरंत फ़ायदा मिलेगा। सांस लेने में जो दिक्कत हो रही है कफ के कारण उसमें राहत मिलेगी। अगर आपको इसका पूरा वीडियो देखना है तो आप मेरे चैनल पे जाके पूरा वीडियो देख सकते हो। इसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी।